السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك ميت وإنهم ميتون وقال عز من قائل وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون إلى آخر الآيات وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا قالت عائشة رضي الله عنها يحذر ما صنعوا وقال عليه الصلاة والسلام الصلاة وما ملكت أيمانكم إلى آخر الآيات والحديث جمعیت اہل حدیث اڑپی کے زیر اہتمام منعقد ہونے والا آج کا یہ اجتماع آج کی یہ کانفرنس جو کارکلا بیلور صوبہ کرناٹک میں منعقد ہو رہی ہے اس عظیم الشان کانفرنس کے صدر محترم اڑپی کی جمعیت کے امیر محترم جناب عاطف صاحب اسی طرح سے اسٹیج پر تشریف فرما آج کے اس کانفرنس کے معزز مکرم خطباء مقررین علماء فضلاء دعات جمعیت و جماعت کے قابل احترام ذمہ داران آپ تمام قابل احترام بزرگوں قابل احترام ماؤں اور بہنوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بات پر حمد اور شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ سے یہاں ایک خطاب کے موقع پر ملاقات کی توفیق عطا فرمائی اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے لیے اس مجلس کو بابرکت بنائے اللہ عز و جل اس میں قرآن کریم کی جو آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں امت کے اسراف حضرات صحابہ کرام کی سیرت اور ان کی زندگی کے جو حوالے اور ایسے ہی ان کے نقش قدم پر چلنے والے امت کے علماء اور ایسے ہی ان کے نقش قدم پر چلنے والے بعد کے تمام لوگوں کی زندگیوں کے ان کی سیرت کے حوالے دیے جا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام باتوں کو سمجھنے کی اور اسی طرح سے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس موقع پر مجھے جو جس موضوع پر کچھ باتیں آپ سے عرض کرنی ہیں وہ جیسا کہ آپ نے ناظم محترم کی زبانی سنا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور آخری وصیتیں یہ آج کے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ خطاب کا موضوع ہے میں کوشش کروں گا کہ میں کچھ باتیں اپنی ذات کو سمجھانے کے لیے اور آپ تمام حاضرین کو کتاب و سنت اور سلف امت کے حوالوں کی روشنی میں پہنچانے کی کوشش کروں اور اللہ سے ساتھ ہی دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان اس وصیتوں پر اچھی طرح سے کاربند ہونے کی توفیق عطا فرمائے یہ وصیتیں اس معنی میں بہت ہی زیادہ اہم ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں بالکل آخری وقت میں جب آپ کے زندگی کے چند ہی لمحات باقی بچے تھے تب آپ نے یہ وصیتیں فرمائی ہیں اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وصیتوں کا مقام دین اسلام میں کتنا عظیم ہے اور خاص طور پر امت کے پیغمبر امت کے نبی ہم سب کی محسن انسانیت کی محسن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر یہ چند باتیں بطور وصیت اور بطور تاکیدی وصیت کے ہمیں اور آپ کو ارشاد فرمائی ہیں اور آپ کی زندگی کے آخری لمحات کی یہ باتیں ہیں تو ہم سب کے لیے کتنی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اور اس کی معنویت بھی سمجھیں کہ جو چند باتوں کی وصیت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی ہیں ان میں سے جو دو تین باتیں خاص طور پر میں آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا وہ اہمیت خصوصیت کے ساتھ ہماری اور آپ کی زندگی میں کتنی زیادہ اہمیت کی حامل ہیں اور اگر ہم نے ان وصیتوں کو پامال کر دیا اس کو اپنی زندگی میں نافذ نہ کیا ہم نے بے توجہی برتی
तो हमारी वो हमारा वो दावा जो मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आपकी उम्मत से, आपकी उम्मत के अफराद होने का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत रखने का, आपसे मोहब्बत रखने का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बार बार नाम लेने का जो हमारा और आपका दावा है, वो किस माने का रह जाएगा? मेरे भाइयों, मैं आइए इस बात को शुरू करना चाहता हूँ कि आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का मसला और आपकी वफात से पहले आपने जो चंद वसीयतें फरमाई हैं वो क्या हैं। ऐसे तो वसीयतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई एक फरमाई हैं, बहुत सारी वसीयतें हैं जो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई हैं, लेकिन मैं वो चंद अहम वसीयतें जो बहुत ही ज्यादा हम सब के लिए जरूरी हैं और हमारी और आपकी मौजूदा जिंदगी के अहम तकाजों का हिस्सा है, उन चंद वसीयतों को आपके सामने पेश करने की मैं कोशिश करूंगा। मेरे भाइयों, आइए सबसे पहले ये समझें कि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से वफात पाई। बहुत ज्यादा तफसील में तो मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि असल ये है कि मैं आपके सामने वफात का मसला रखूं और उसके बाद आपकी वसीयतों का तज़किरा आपके सामने करूं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कुरान करीम की आयात में एक दो नहीं बल्कि एक से ज्यादा आयात में अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात का जिक्र फरमाया है कि आखिरी नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई, आपकी मौत हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मौत का लफ्ज कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इस्तेमाल फरमाया है। आपके सामने जो आयतें पढ़ी गई हैं उन आयतों में से एक दो आयतें ये हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन्नका मैयतुन व इन्नहुम मैयतुन, यकीनन आप मरने वाले हैं, आप मैयत हैं, यानी आपकी मौत आएगी, व इन्नहुम मैयतुन, और यकीनन ये सब भी मरने वाले हैं। ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी भी मौत आने वाली है और ये जो आपकी मौत की तमन्ना करने वाले हैं आपके दुश्मनान, इन सबको भी मौत आने वाली है। मौत से किसी को रुस्तगारी नहीं है, इससे किसी को नहीं बचना है, किसी को इससे छुटकारा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वल जिन वल इंस यमूतून, जिन्नात मर जाएंगे, इंसान मर जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला हय्युल ला यमूत है, वो जिंदा है, हमेशा से जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिक, सब के सब मेरे भाइयों फना हो जाएंगे सिवाय रब्बे जुल जलाल की जात के, जो हमेशा बाकी रहने वाली जात है। तो अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत हुई, आपकी वफात हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मौत का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, वफात का लफ्ज भी इस्तेमाल किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने। लेकिन मेरे भाइयों, आप इस बात को समझें, ये एक मुत्तफका अकीदा है कुरान करीम की आयात का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी हदीस का और उम्मत के सहाबे किराम का, अजवाजी मुतहरात का, बनाते रसूल का, खैरुल कुरून का, सबका अकीदा है मुत्तफका कि हमारे और आपके आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है। और वफात होना ये कोई ऐब की बात नहीं है, आपकी शान में कोई कमी की बात नहीं है, आप अलैहिस्सलाम के मकाम और मर्तबे को घटाने वाली बात नहीं है, क्योंकि जैसे आपका बंदा होना आपकी शान है, अल्लाह तबारक व तआला का आपका बंदा होना आपकी शान है, ऐसे ही बंदगी की सिफात में से एक सिफत है कि बंदा मर जाता है, उसको मौत आ जाती है, ये भी आपकी शान के खिलाफ नहीं है। आप अलैहिस्सलाम को मौत आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत के हवाले दलाइल कुरान करीम की आयतों में और अल्लाह के नबी की हदीसों में भरे पड़े हुए हैं। दूसरी आयत करीम आपके सामने पढ़ी गई, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अफा इमित्ता फहुमुल खालिदून मा जअलना लिबशर मिन क़ब्लिकल खुल्द, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले किसी इंसान को हमेशा की नहीं अता फरमाई है, यानी आपसे पहले भी जो इंसान दुनिया में आए कोई इंसान ऐसा नहीं है, कोई बशर ऐसा नहीं है जिसको हमेशा के लिए जिंदगी दे दी गई हो, उसको मौत ना आने वाली हो, वो हमेशा हो, अबदल आबाद के लिए दायमी तौर पर हमेशा जिंदा रहे, ऐसा किसी को नहीं दिया गया। आपके साथ भी यही मसला है, आप भी अपना अजल मुकर्रर, अजल वक्त मुकर्रर को जो आपके लिए तय किया गया है उसकी तकमील करके दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। अफइमित्ता फहुमुल खालिदून, इसलिए अगर आप मर भी जाएं, आपकी मौत आ जाए, फहुमुल खालिदून, तो क्या ये आपके दुश्मन क्या ये हमेशा रहेंगे?
होंगे, इनको भी मौत आएगी। सबका अजल है, ला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, वो वक्त मुकर्रर आ जाएगा, उसे एक सेकंड ना पहले किसी की मौत हो सकती है, ना कोई उसके बाद एक सेकंड ज्यादा जिंदा रह सकता है। सबको अपने अजल के मुताबिक दुनिया से रुखसत हो जाना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी वफात हो गई। आप अलैहिस्सलाम की मौत का मसला इस कदर संगीन था, इस कदर गमनाक था, इस कदर रुला देने वाला था, इस कदर गम में डुबा देने वाला था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का। मैं थोड़ा सा नक्शा आपके सामने खींचना चाहता हूँ। हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा आप अलैहिस्सलाम की वफात से पहले आपकी तकलीफ का तज़किरा कर रही है, आपकी वजह यानी आपके दर्द का, आपकी कर्ब का, आपकी मशक्कत का, आपकी बीमारी का तज़किरा कर रही है। कहती है मा रायतु रजुलन अशद्द अलैहिल वजअ मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा आयशा फरमाती है, और आप समझ सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर सबसे ज्यादा करीब कोई शख्सियत थी तो आपकी चहेती, आपकी लाडली ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। उम्मुल मोमिनीन आयशा फरमाती है, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा दुख उठाने वाला, तकलीफ उठाने वाला, बीमारी के मशक्कत उठाने वाला मैंने दुनिया में आपके सिवा किसी को नहीं देखा। किसी इंसान को उतनी तकलीफ, उतनी मशक्कत, उतनी बीमारी, उतना दुख और उतना दर्द उठाते हुए नहीं देखा जितना मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाते हुए देखा। यह अल्लाह तबारक तआला की मर्जी है। आप सारी इंसानियत में सबसे ज्यादा महबूब है अल्लाह तबारक तआला को, लेकिन कायनात का निजाम है, अल्लाह तबारक तआला का कायनाती निजाम है, वो निजाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी अप्लाई हुआ, अल्लाह तबारक तआला की तरफ से आपके साथ भी वही निजाम चला। आपको भी दुख के साथ, तकलीफ के साथ, बीमारी के साथ, कर्ब के साथ गुजरना पड़ा, वरना अल्लाह तबारक तआला की मर्जी है, अल्लाह चाहता तो आपको हद दर्जा राहत के साथ, सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ मौत दे देता, लेकिन अल्लाह तबारक तआला का निजाम यह है, अल्लाह ने चाहा, अल्लाह की मशीयत थी कि आप भी दुख और दर्द के साथ, कर्ब के साथ दुनिया से रुखसत हो, दुनिया अपनी आंखों से देखे और यह इबरत सबके सामने आ जाए कि अगर आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे ज्यादा मकाम मर्तबे वाला दुनिया में कोई नहीं है, अगर आपको दुख और दर्द से गुजरना पड़ा है, आपको कर्ब से गुजरना पड़ा है, तो दुनिया का कौन सा इंसान हो सकता है जो इससे महफूज रह जाए, इससे बच जाए, उसे दुख का, कर्ब का, मशक्कत का, परेशानी का सामना न करना पड़े। यह इंसानियत को एक सबक है, इंसानियत को पैगाम है, उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक आईना है। हमें चाहिए कि हम गौर करें। आगे बढ़ते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करते हुए हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कहते हैं मा रायतु, अल्लाहु अकबर, अजीबोगरीब जुमला है, अजीबोगरीब जुमला है, जज्बातियत में इंसान आ जाएगा, इंसान कर्ब से, दर्द से रोएगा। फरमाते हैं अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, मा रायतु यौमन अहसन व अद्वा मिन यौम दखल फीहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मदीना वला रायतु यौमन अकबह वला अज़लमा मिन यौम तुफिया फीहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, कहते हैं मैंने अपनी जिंदगी में उससे ज्यादा खूबसूरत, उससे ज्यादा रोशन और उससे ज्यादा हसीन दिन नहीं देखा जिस दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए थे। उतना खूबसूरत दिन नहीं देखा, उतना ज्यादा रोशन दिन नहीं देखा, उतना अच्छा और मुबारक दिन नहीं देखा जिस दिन अल्लाह के नबी मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए थे। और अपनी जिंदगी में उससे ज्यादा बुरा, उससे ज्यादा तारीख, अंधेरा दिन नहीं देखा जिंदगी में जिस दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुखसत हो गए, वफात पा गए और हमारे बीच में न रहे, उससे ज्यादा तारीख दिन मैंने नहीं देखा, उससे ज्यादा बुरा दिन नहीं देखा। गौर करने की बात है मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद, आप अलैहिस्सलाम का सहाबा की झुरमट में रहना, आपका, आपके सहाबा की, आपकी खलवत में, जलवत में, सफर में, हजर में, घर में और जहां जहां आप रहते थे, नबी के सहाबा अलैहिस्सलाम को क्या, किस कदर महसूस
होता रहा होगा, और जब आप रुखसत हो गए तो उनके ऊपर क्या बीता, कैसे उन्होंने उस गम को बर्दाश्त किया। मेरे भाइयों, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की बात, हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात, और उसके बाद एक और नमूना आपके सामने आ जाए, हजरत फातिमा बिनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रजी अल्लाह अन्हा, कहते हैं सारनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुलासा उसका यह है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने चुपके से मेरे कान में सरगोशी की, मैं रोने लगी, फिर आपने दोबारा सरगोशी की तो मैं हंसने लगी, बाद में लोगों ने मुझसे पूछा क्या बात है, अल्लाह के नबी ने आपसे क्या बात किया तो आप हंसने लगी, और आपसे क्या बात किया तो आप रोने लगी, कहने लगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपनी मौत की खबर दी कि मैं इसी बीमारी में दुनिया से शायद रुखसत हो जाऊंगा, ये सुन करके मैं बिलक बिलक करके रोने लगी कि मेरे बाबा अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे रुखसत हो जाएंगे, मैं कहां जाऊंगी, किसके पास बैठूंगी, कहां से मुझे वो शफकत पितरी मिलेगी जो आज तक मिलती रही है, ये सुन करके मैं रोने लगी। हंसने क्यों लगी आप, कहा इसलिए हंसी के अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मेरी मौत के बाद, मेरे मरने के बाद सबसे पहले जो मुझसे मिलेगा वो फातिमा तुम होगी। दूसरी बात, अल्लाह के नबी ने फरमाया फातिमा तुम सैयदतुन निसाई अहलिल जन्ना, जन्नतियों की खवातीन की सरदार बनोगी, ये बशारत अल्लाह के नबी ने दी तो मुझे खुशी हुई और मैं हंसने लगी। बताना ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई, आप अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हो गए, सहाबा ने आपको दफनाया, आप अलैहिस्सलाम को अपने हाथों से कफन पहनाया, आप पर मिट्टी डाल करके दफन किया, जनाजे की नमाज पढ़ी, मुत्तफका मसला है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई है। मेरे भाइयों, आपकी वफात हो गई, तूफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्फाज अल्लाह के कलाम की आयत के अलावा अल्लाह के नबी की हदीसों के अंदर मौजूद हैं। सहाबा कहते हैं अल्लाह के नबी वफात पा गए, सहाबा कहते हैं अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की मौत हो गई, मौत हो गई है। मेरे भाइयों, ये जो अल्फाज हैं बहुत अदब के साथ और बड़ी मोहब्बत के साथ मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, ये जो अल्फाज चले हैं ना, इंतकाल हो जाना या पर्दा कर जाना, ये अल्फाज इस बात को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं कि मौत का लफ्ज इस्तेमाल ना हो, वफात का लफ्ज इस्तेमाल ना हो। इंतकाल का मतलब होता है मुंतकिल हो जाना, शिफ्ट हो जाना। लेकिन मेरे भाइयों, ये शिफ्टिंग दुनिया से जो बरजख की तरफ शिफ्टिंग होती है ना, इसी को मौत कहा जाता है, मौत कहा जाता है, इसी को वफात कहा जाता है। इसलिए ये अल्फाज कहीं तसव्वुफ से ना आए हुए हो। पर्दा कर जाने का लफ्ज, पर्दा कर जाने का मतलब क्या होता है, अगर ये मतलब है इसका कि आपकी मौत नहीं हुई है, मेरे भाइयों अल्लाह का कलाम कहता है मौत हो गई, अल्लाह के नबी का फरमान कहता है मौत हो गई। हमारा अकीदा होना चाहिए कि अल्लाह के नबी, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात हो गई है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था अल्लाहुम्मा रफीकल आला, ऐ अल्लाह मैं सबसे बड़े दोस्त को चाहता हूं। वो दोस्त कौन है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खलील हैं अपने रब के, दुनिया में दो ही खलील हैं रब्बे जुल जलाल के, एक खलील अबुल अंबिया हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम है, और दूसरे खलील हमारे और आपके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलील हैं। आप अलैहिस्सलाम की मौत हो गई, मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ आपकी वफात से 5 दिन पहले, 4 दिन पहले, 3 दिन पहले, आखिरी वक्त में, बिल्कुल आखिरी वक्त तक आप अलैहिस्सलाम अपने सहाबा को नसीहत करते रहे, वसीयत करते रहे, बहुत सारी कीमती बातें बतलाते रहे, इरशाद फरमाते रहे जो मेरी उम्मत के लोगों को मेरी वफात के बाद काम आने वाली है। और याद रखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वक्त तक वफात नहीं हुई जब तक आपने उम्मत की भलाई की सारी बातें उन्हें बतला नहीं दी, और उस वक्त तक आपकी वफात नहीं हुई जब तक आपने उम्मत को तकलीफ पहुंचाने वाली, उनके अकीदे को खराब करने वाली, उनके अमल को खराब करने वाली, उनको जन्नत से दूर करके जहन्नम के मुस्तहिक बनाने वाली जो चीजें थी उससे डरा नहीं दिया, उससे आगाह नहीं कर दिया, चौकन्ना नहीं कर दिया, तब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात नहीं हुई। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, काबिले इहतराम माओं और बहनों, आइए मैं कुछ वसीयतों का तस्कर आपके सामने करना चाहता हूं। वसीयतें, वसीयत का माना बिल्कुल इख्तिसार के साथ समझ लें। वसीयत का माना क्या होता है मेरे भाइयों? वसीयत का माना है ताकीदी हुक्म देना, ताकीदी हुक्म देना।
वसीयत का माना है ताकीदी हुक्म देना, यानी हुक्म देना और ताकीद करना, परेशर डालना, जरूर कर लेना, जरूर कर लेना, एहतिमाम करना, फिक्र करना, इस चीज को वसीयत कहा जाता है। मेरे भाइयों, वसीयत अल्लाह तबारक व तआला ने वसीयत फरमाई, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने वसीयत फरमाई, उम्मत के लोगों ने वसीयत फरमाई। वसीयत का लफ्ज आम है, माना क्या है? ताकीदी हुक्म देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम के बीच में हैं, आपने कुछ बातें इरशाद फरमाई, ऐसी दर्दंगेज बातें थी, ऐसी दिल को छू लेने वाली बातें, सहाबे किराम की आंखों से आंसू जारी हो गए, दिलों में कपकपी तारी हो गई। सहाबा ने कहा, ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, कअन्नहादिही मौइज़तु मुवद्दिअ, ऐसा लगता है कि ये कोई अलविदा होने वाले, रुखसत होने वाले की वसीयत है। आपकी बातें ऐसी लग रही हैं कि शायद आप रुखसत हो जाएंगे, वफात पा जाएंगे, फाउसीना, इसलिए अल्लाह के नबी आप हमें वसीयत कीजिए, जरा और कुछ बातें बतलाइए और ताकीद कीजिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तक्वे की, समोतात की, सुन्नत के रास्ते की, बिदात से बचने की, फितनों में फिरकावारियत से, इख्तलाफात से बचने का हल बता दिया। सारी तफसीलात अल्लाह के नबी की हदीस के अंदर मौजूद हैं। तो वसीयत के माने क्या होते हैं? ताकीदी हुक्म देना। आदमी मर जाता है ना, मरने से पहले पहले हम आप अल्लाह के नबी की उम्मत के लोग, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? वसीयत करके जाओ। जिस आदमी को अल्लाह 2-3 दिन की जिंदगी दे, उसको चाहिए कि उसकी वसीयत उसके तकिए के नीचे बंद करके, लिख करके तैयार रहे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने भी वसीयत फरमाई, और सब लोग वसीयत करते हैं और करना चाहिए। लेकिन वसीयत का माना आमतौर पर यह समझा जाता है मेरे भाइयों, आदमी मरता है तो खाली वसीयत करता है पैसे का, माल का, लेन देन का, और प्रॉपर्टी का, जायदाद का, वरासत का, बैलेंस का, सोने चांदी का, दिरहम और दीनार का, इसकी वसीयत करता है। वसीयत के अंदर मेरे भाइयों ये सारी चीजें बाद में आती हैं, पहले वसीयत आती है। आदमी अपने बाल बच्चों को सही ईमान की वसीयत फरमाए, तौहीद की वसीयत फरमाए, शिर्क से बचने की वसीयत फरमाए, सुन्नत पर जिंदगी गुजारने की वसीयत फरमाए, और बिदात से, खुराफात से, नफ्स परस्ती से बचने की वसीयत करे, और उसके बाद इंसानी हुकूक की रियायत करने की वसीयत करे। ये है मसला वसीयत का। वसीयत का माना ये नहीं है मेरे भाइयों कि आदमी सिर्फ और सिर्फ दुनियादारी और कारोबार की वसीयत करे। ऐसा तो हमारा और आपका तरीका चल पड़ा है, वरना असल तरीका क्या है मेरे भाइयों? मा ताबुदून मिन बादी कालू नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइका। अंबिया अलैहिस्सलाम भी वसीयत किया करते थे, अपने बच्चों से पूछा करते थे, बलाओ भला बताओ मेरे बच्चों, मेरे मरने के बाद किसकी इबादत करोगे, किसकी पूजा करोगे, सर किसके सामने टेकोगे, रुकू सज्दा किसके सामने करोगे। ये ताकीद करके जाते थे, अल्लाह वाहिद की इबादत करना, ये सर अल्लाह के सिवा कहीं न झुके, रुकू अल्लाह के लिए, सजदा अल्लाह के लिए। अंबिया का मकाम मालूम है, रसूलों का मकाम मालूम है, फरिश्तों का मकाम मालूम है, सालिहीन का, औलिया का, बुजुर्गों का, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे बंदों का मकाम मालूम है, लेकिन ये सर अल्लाह के दर पर झुकना चाहिए। सबका मकाम मुसल्लम है, लेकिन ये मकाम ऐसा है अल्लाह तबारक व तआला के हक का, किसी को शरीक नहीं किया जा सकता, किसी को हिस्सेदारी नहीं दी जा सकती। ये सबसे बड़ी वसीयत होनी चाहिए। अल्लाह ताला हमको आपको भी अपने बच्चों को वसीयत करने की तौफीक दे, और सबसे पहले तौहीद और ईमान की वसीयत और शिर्क व बिदात से बचने की वसीयत करने की तौफीक अता फरमाए। अंबिया अलैहिम सलातो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयतों का तज़किरा मैं आपके सामने करूं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा, हजरत उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दीगर सहाबे किराम के भी नाम है। ये तीन नाम खास तौर पर याद रखें। इन तीनों सहाबे किराम ने, सहाबियात ने खास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के वो आखिरी लम्हात हम तक पहुंचाए हैं, रिवायत किया है, और हमें उससे सबक मिलता है, पैगाम मिलता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों और काबिल एहतराम माओ और बहनों, जवानों और अजीज बच्चों, मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, इन दोनों की रिवायत फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत जब बिगड़ने लगी, आप पर बीमारी का हमला हुआ, बुखार का हमला हुआ, आप पर तारी होने लगी, आपको पसीना होने लगा, आप अलैहिस्सलाम पसीने से शराबोर हो गए और बेचैनी की हालत हो गई। आप अलैहिस्सलाम ने एक चादर थी, आपको जब थोड़ा सा आराम लगता तो चादर को अपने चेहरे पर ढांप लेते, आपका दम घुटने लगता,
कशफहा, तो अपनी चादर को अपने सर से अपने चेहरे से हटा देते। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खास बात की वसीयत फरमाई थी। अच्छा, मैं आपसे अर्ज करना रह गया कि अल्लाह के नबी ने वसीयतें बहुत सारी फरमाई हैं। कई एक वसीयत है मुशरिकीन को जज़ीरे अरब से निकालने की वसीयत है, अंसार का मकाम और मर्तबा पहचानने की वसीयत है, और ऐसे ही बहुत सारी वसीयतें हैं। लेकिन मुझे दो तीन बातें खास तौर पर आपके सामने अर्ज करनी है। वो क्या है? ये पहली बात है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लानतुल्लाहि यहूदी लानतुल्लाहि अलल यहूदी वन नसारा, या लानल्लाहु अल यहूदा वन नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ऐ लोगो याद रखो, अल्लाह की लानत है यहूदियों पर, अल्लाह की लानत है ईसाइयों पर, यहूद पर, नसारा पर अल्लाह की लानत है। क्यों? वजह क्या है उसकी? अल्लाह तबारक तआला के दो बुजुर्ग अंबिया अलैहिस्सलाम के बरगुजीदा रसूलों के उम्मत के लोग हैं यहूद और नसारा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के उम्मत यहूद और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के उम्मत नसारा। क्या वजह है? लानत क्यों है अल्लाह तबारक तआला के इनके ऊपर? लानत का माना क्या है? लानत का माना होता है अत्तर्दुल इबाद अन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से भगा देना, धुतकार देना, डांट करके हटा देना, दूर कर देना। कोई किसी को कहे लानत है तुझ पर, इसका मतलब वो बद्दुआ कर रहा है, अल्लाह तुझे अपनी रहमत से भगा दे, अपनी रहमत से धुतकार दे, तुझे अपनी रहमत से महरूम कर दे। लानत, और वो भी नबी की जबान से लानत, और अल्लाह तबारक तआला से कहा जा रहा है लानत हो अल्लाह तबारक तआला की यहूद नसारा पर। क्या जुर्म किया है इन लोगों ने? जुर्म क्या था? बड़ा संगीन जुर्म था, इतना बड़ा जुर्म कि उससे बड़ा जुर्म नहीं था। क्या जुर्म था वो? लानल्लाहु यहूदा वन नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम वसालिहिहिम मसाजिदा। इन लोगों ने अपने अंबिया अलैहिस्सलाम की कब्रों को सजदागाह बना लिया था। अंबिया अलैहिस्सलाम, बनी इसराइल के अंबिया बहुत सारे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले के अंबिया को आप छोड़ दें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुद नबी और रसूल हैं। आपके बेटे हजरत इसहाक, आपके बेटे हजरत इस्माइल, इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से आखिरी नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हजरत इसहाक के बेटे हजरत याकूब, और याकूब की नस्ल से सारे अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में आए। इन्हीं याकूब को इसराइल कहा जाता है। इसराइल यानी अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा, ये हिब्रू जबान का लफ्ज है। अब इसरा के माने होते हैं बंदा और ईल के माने होते हैं अल्लाह के। तो इसराइल ये हजरत याकूब का लकब है। उनकी नस्ल से सारे अंबिया आए, अंबिया अलैहिस्सलाम सारे के सारे बनी इसराइल हैं, यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से। मेरे भाइयों, में अर्ज कर रहा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई यहूद और नसारा पर, इसलिए कि इन लोगों ने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया। नबियों की कब्रों को सजदागाह, रसूल नबी की कब्र को सजदागाह बनाना, यानी कब्र के ऊपर या तो स्ट्रक्चर के साथ कोई रूम बना देना, कोई मस्जिद तामीर कर देना, या ऊपर नहीं बल्कि उसके दाएं तरफ, उसके बाएं तरफ, उसके आगे, उसके पीछे कोई स्ट्रक्चर बना करके वहां बैठना, वहां नमाजें पढ़ना, वहां इबादत के काम करना, वहां पर अल्लाह तबारक तआला की बंदगी के काम करना, या तो स्ट्रक्चर न बनाना, बगैर स्ट्रक्चर के किसी कब्र के पास दाएं बैठना, बाएं बैठना, आगे बैठना, पीछे बैठना, उसके माहौल में, उसके किनारे किनारे किसी भी तरफ बैठना, ये सब क्या है? ये सब कब्र को सजदागाह बना लेना है। कब्र को सजदागाह बनाना, इसका मतलब कोई ये ना समझे कि कब्र के ऊपर मस्जिद बना लेगा, वहां पर बाकायदा स्ट्रक्चर तामीर कर लेगा और उसी को मस्जिद कहा जाएगा। नहीं, मस्जिद नाम है सजदागाह का। जहां भी अल्लाह तबारक तआला की इबादत की जाए वो अल्लाह तबारक तआला के लिए मस्जिद है। लेकिन अब यही काम मस्जिद का, यानी नमाज पढ़ने, इबादत करने के लिए कब्र को खास कर लेना। कब्र के ऊपर, दाएं बाएं, बगल में, आस पास, बाजू में, कहीं भी इबादत का काम किया जाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस जुर्म की वजह से अल्लाह तबारक तआला की यहूद नसारा पर लानत है। यह दुआइया भी हो सकता है, इंशाइया भी और खबर भी हो सकती है। याद रखें, अगर यह बददुआइया है, लानत हो अल्लाह तबारक तआला की यहूद नसारा पर, इन लोगों ने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया, अगर यह बददुआ है तो बहुत खतरनाक बददुआ है, बड़ी संगीन बददुआ है। और अगर खबर है, यानी बददुआ नहीं है, खबर है, तो यह और
ज्यादा ताकीद का माना देता है। इसका मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला रहे हैं कि यहूद नसारा पर अल्लाह की लानत बरस रही है, अल्लाह का अजाब है, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से महरूम कर दिए गए हैं, इसलिए कि इनका काम यह है, इन्होंने अंबिया की कब्रों को सज्दागाह बना लिया है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरी काबिल एहतराम माओं और बहनों, मैं बड़े अदब के साथ और बहुत ही आजीजाना अंदाज में, बहुत ही मुखलिसाना अंदाज में आपसे यह अर्ज करना चाहता हूं, भला ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के लोगों पर, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के लोगों पर अल्लाह के नबी ने लानत क्यों फरमाई? अल्लाह की लानत क्यों होगी? जुर्म देखो जुर्म, और कोई नामों से लेना देना नहीं है, किसी कौम से लेना देना नहीं है, किसी बस्ती से, माजी हाल से लेना देना नहीं है। ये मसला अकीदे का है, ये मसला ईमान का है। अल्लाह तबारक तआला के यहां किसी बंदे की कोई कीमत नहीं है जब तक कि वो बंदगी के उसूलों पर न चलता हो। इसलिए अगर बनी इसराइल के यहूद नसारा पर लानत हुई है इसलिए कि वो कब्रों को सज्दागाह बनाते थे, मेरे भाइयों, उन्होंने वहां पर इबादत करना शुरू कर दिया। यहां पर एक बात याद रहे, एक गलती ना होने पाए, यहां माना ये नहीं है कि वो उस कब्र वाले नबी की इबादत, नबी का सजदा, नबी का रुकू, नबी के लिए क्याम, नहीं, इबादत अल्लाह की करते थे वो, इबादत अल्लाह की, लेकिन इबादत करने के लिए जगह क्या थी? अपने नबियों की कब्रों को दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर, इबादत अल्लाह की करते थे लेकिन इबादत की जगह वहां बना रखा था, इसलिए लानत बनाई है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने। अगर वो उसी नबी की पूजा करना शुरू कर दे, उसी का सजदा, उसी का रुकू, उसी से दुआ, उसी से इल्तिजा, उसी से हाजात का सवाल, उसी से फरियाद रसी, उसी से इस्तियासा, उसी से इस्तिगासा, उसी से इस्तियानत और मदद मांगना शुरू कर दे, तब तो शिर्क अकबर कुफ्र बिल्ला खालिदुन मुखल्लदुन फिन्नार। अगर तौबा किए दुनिया से चला जाए, तो तौबा किए बगैर, तो फिर तो शिर्क अकबर का इर्तिकाब है। मैं बताना चाहता हूं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात जो बयान फरमाई, क्यों फरमाई? अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला ना फरमाती हैं, युहद्दिरु मा सनाउ, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपनी वफात से पहले पहले आखिरी लम्हात में अपनी उम्मत को डरा रहे थे, चौकन्ना कर रहे थे, आगाह कर रहे थे, अलर्ट कर रहे थे, देखना मेरी उम्मत के लोगों, तुम भी वो काम न करना जो यहूदियों ने किया है, जो ईसाइयों ने किया है, अगर तुम भी वही काम करोगे तो तुम पर भी अल्लाह की लानत होगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम यहूदियों के काम से, ईसाइयों की हरकतों से अपनी उम्मत को डरा रहे थे, चौकन्ना कर रहे थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरे बहनों और मेरे साथियों, नौजवान अजीजों, आप समझे बात को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत है ये, आपकी शफकत है ये, आपकी मेहरबानी है, आप अलैहिस्सलाम की तड़प है कि उम्मत कभी गुमराह ना हो जाए, उम्मत शिर्क में मुब्तला ना हो जाए, उम्मत अल्लाह की, अल्लाह तबारक के दर पे, अल्लाह तबारक को ताला के लिए इबादत करे, अल्लाह ताला की इबादत गाहों में इबादत करे, कब्रों के पास सजदा गाह न बनाए, कब्रों के पास बैठ करके वहां जाकर के इबादत के आमाल, इबादत के मरासिम अंजाम न दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये रहमत है, ये शफकत है। आप नहीं चाहते थे कि उम्मत शिर्क करे, कुफर करे, अल्लाह ताला के हक की इबादत को किसी और को दे दे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम चाहते थे मेरी उम्मत का फर्द फर्द जन्नत में दाखिल हो, कोई जहन्नम में न जाने पाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इस बारे में इतना एहतिमाम है, इतना इतनी फिक्रमंदी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, आपने फरमाया था, आना आखिज़ुन बिहुजूज़िकुम अनिन्नार व अंतुम ततक़हमून फीहा, ए मेरी उम्मत के लोगों, मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ करके खींच रहा हूं, जहन्नम में न जाओ, आग में मत कूदो, तुम्हारी कमर पकड़ करके खींच रहा हूं, तुम्हें जहन्नम से बचा रहा हूं। शिर्क न करना, शिर्क के वसाइल मत पकड़ना, शिर्क का जरिया मत पकड़ना, शिर्क जहां से होने का रास्ता खुलता हो वहां न जाना, वैसा कोई काम न करना। वह अंतुम ततक़हमून फीहा, लेकिन तुम कूद कूद कर जहन्नम में जाना चाहते हो। यह उम्मत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमदर्दी थी। ए उम्मत मोहम्मद के लोगों, ए उम्मत मोहम्मद के अफराद, ऐ
मोहम्मद रसूलुल्लाह से मोहब्बत करने वालों, आपकी जान आपके आपके इशारों पर जान देने के लिए तैयार रहने वालों, ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के उम्मत के लोगों, जिन्हें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक एक अदा से मोहब्बत है, पैगाम है उम्मत के नाम, वो काम उम्मत के लोगों न करना जो यहूदियों ने किया था, ईसाइयों ने किया था। अगर तुमने वो काम किया तो याद रखो वही अंजाम तुम्हारा भी होगा जो उनका हुआ था। आगाह कर रहा हूं, चौकन्ना कर रहा हूं, अलर्ट कर रहा हूं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसूद उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने बयान कर दिया। मैं अर्ज करना चाहता हूं, जरा ये नबी की हदीस को देखो, आपकी वसीयत को देखो, आपकी ताकीद को देखो, आपकी फिक्रमंदी को देखो, और दूसरी तरफ उम्मत के लोगों का हाल देखो, अपने वतन को देखो, पड़ोस को देखो, अरब को देखो, आजम को देखो, मशरिक से मगरिब तक देखो, शिमाल से जुनूब तक देखो, देखो क्या हाल है, ये सर कहां कहां झुकता है, ये पेशानी कहां कहां टिकती है, ये हाथ कहां कहां उठते हैं, रुकू कहां कहां किया जाता है, लोग का क्या क्या और कहां कहां करते हैं, वो हक सबका सब अल्लाह का है, रुकू अल्लाह का, सजदा अल्लाह का, दुआ अल्लाह के लिए, खौफ अल्लाह से, खशियत अल्लाह तबारक व तआला से, इस्तिगासा इस्तियाना और ऐसे ही फरियाद और सारी की सारी इबादतें अल्लाह तबारक व तआला के लिए है। कोई नहीं, कोई नहीं, ना जमीन की कोई मखलूक, ना आसमान की कोई मखलूक, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अल्लाह ने फरमाया, ला तस्जुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर वस्जुदु लिल्लाहिल्लज़ी खलक़हुन इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ना सूरज का, ना चांद का किसी का सजदा ना करो, उसी अल्लाह का सजदा करो जिसने सबको पैदा फरमाया है। अगर तुम वाकई अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हो, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, वक्त बहुत तेजी के साथ गुजर रहा है, मैं बहुत चंद बातें मजीद आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं, एक दो नुक्ते इस हवाले से, इस वसीयत के सिलसिले में आपके सामने मजीद अर्ज करके फिर बात आगे बढ़ाता हूं। मैं अर्ज करूं, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह बात फरमाई, अपने नबियों की कब्रों को सज्दागाह बना लिया, तो वो अंबिया बनी इसराइल के थे, यहूदी ईसाई अपने नबियों का सज्दा के की कब्रों को सज्दागाह बना लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में सबसे ज्यादा फिक्र खुद अपनी कब्र के बारे में थी। जब लोगों ने अपने अपने नबियों की कब्रों को सज्दागाह बना लिया है, तो ऐसा ना हो कि मेरी उम्मत के लोग मेरी कब्र को सज्दागाह बना लें। मेरे भाई, उसी का हिस्सा है, उसी का हिस्सा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात भी उन्हीं अय्याम में फरमाई थी, दुआ करते हुए। एक तो क्या कहा था, एक तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ला तजअलु बुयूतकुम कबूरा वला तजअलु कब्री ईदा, ऐ लोगों अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ। जैसे कब्रिस्तान में नमाजें पढ़ना दुरुस्त नहीं है, ऐसे ही अपने घरों को भी कब्रिस्तान की तरह न बना लो कि वहां भी नमाज न पढ़ो। सुन्नतों से घरों को आबाद रखो, नवाफिल से घरों को आबाद रखो, फराइज नहीं, फराइज के लिए मस्जिदें हैं, मस्जिदें, वरकऊ मअर्राकीन, नमाज पढ़ने वालों के साथ, जमात के साथ नमाज पढ़ो। मेरे भाइयों, मर्दों के लिए हुक्म है, औरतों के लिए असर उनका घर है, अगर गुंजाइश है, इंतजाम है और रास्ता मामून है, कोई खतरा नहीं, फितना नहीं है, और वो घर पर वो मस्जिद में आकर नमाज पढ़ने की इजाजत चाहती है, तो घर वालों को कहा गया कि उन्हें नमाज की इजाजत दे दो, मत रोको, मस्जिदों से आने दो। लेकिन मर्दों के लिए असल ये है कि कोई उज्र नहीं है तो जमात के साथ नमाज पढ़ो। अभी आगे मसला आ रहा है, अल्लाह के नबी ने नमाज के बारे में भी सख्त वईद, सख्त ताकीद फरमाई, सख्त वसीयत फरमाई, उसका तज़किरा आगे आ रहा है। मैं अर्ज़ करना चाहता हूं मेरे भाइयों, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमा दी, वला तजअल कब्री वला तजअलु कब्री ईदा, ऐ लोगों मेरी कब्र को ईद नहीं बनाना। ईद किसे कहते हैं, ईद का माना क्या होता है, ईद का माना होता है एक टाइम टेबल के साथ बराबर टाइम टेबल से आना जाना, महीने में बराबर दर्शन करना, हफ्ते में दर्शन करना, सालाना दर्शन करना, दो महीने में, तीन महीने में, जब जब जाना दर्शन करना, एक टाइम टेबल के साथ बार बार कोई काम किया जाए, उसको ईद कहते हैं। हमारी ईद को भी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि बराबर एक साल के बाद एक खास डेट को आती है, ईद उल अजहा हो या ईद उल फित्र हो, दोनों ईदें अपने अपने टाइम पर रोटेट होती रहती है, इसीलिए उसको ईद कहा जाता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के
नबी ने फरमाया था मेरी कब्र को ईद नहीं बनाना, यानी मेरी कब्र पर भी बराबर टाइम टेबल से आ आ करके दर्शन मत देना। कोई हफ्ते का टाइम बना ले, कोई महीने का बना ले, कोई साल का बना ले, बार बार आए, ऐ लोगों मेरी कब्र को तुम मेरा ठेला ना बनाना। आ करके वहां जमा नहीं होना, इकट्ठा नहीं होना, जमघटा नहीं करना और भीड़ भाड़ नहीं लगाना एक टाइम टेबल के साथ। ऐसा नहीं होना चाहिए। जब आप पहुंच जाए तो आप अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की कब्र की ज़ियारत कर ले, लेकिन आपको बाकायदा कब्र नबी की ज़ियारत करने के लिए जाने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि दुरुस्ती नहीं है, सफर करना ही जायज नहीं है कब्र की ज़ियारत करने के लिए। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात जो फरमाई कि मेरी कब्र को मेरा ठेला नहीं बनाना, आपने उम्मत को आगाह कर दिया, आपको आगाह कर दिया, हमको आगाह कर दिया, अरब अजम को आगाह कर दिया, मशरिक मगरिब शिमाल जुनूब दुनिया के सारी उम्मत के लोगों को आगाह कर दिया, देखना मेरी कब्र पर भीड़ भाड़ लगाने की कोशिश नहीं करना। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगों को मोहब्बत है, अकीदत है, लोग दरूद पढ़ना चाहते हैं, सलाम पढ़ना चाहते हैं, मेरी कब्र पर आकर के दरूद पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। जहां जहां रहते हो वहीं से सलाम पढ़ लिया करो, वहीं से दरूद पढ़ लिया करो, वो दरूद पढ़ना जो नबी ने सिखाया है। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, नबी पर दरूद पढ़ना दुनिया का निहायत फजीलत वाला काम है, लेकिन तरीका वही होना चाहिए जो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। दरूद का हुक्म नबी का, अल्लाह तबारक व तआला का नबी का हुक्म है, तरीका भी नबी का होना चाहिए, अल्फाज भी नबी के होने चाहिए, अंदाज भी नबी का, वक्त भी नबी का, सिफात भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होना चाहिए। कोई चीज अपनी तरफ से ना बना लो, वही दरूद पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आली इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, और ऐसे ही अल्लाहु मबारिक, यही दरूद पढ़ा करो, दूसरा ना पढ़ो। मेरे भाइयों, इधर उधर के अल्फाज ला करके हम नबी से अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते। नबी की ज़बान से निकले हुए जुमले, नबी से निकले हुए अल्फाज इतना जामे होते हैं, हमारी जिंदगी सर्फ हो जाएगी, वो जुमले और उसके मानी अदा नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमें चाहिए कि इधर उधर न जाएं। बहुत सारे अल्फाज हम सुनते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, यहां वहां लिखा हुआ, नहीं नहीं मेरे भाइयों, अल्लाह वास्ते नबी पर दरूद, नबी की जबान से सिखाया हुआ दरूद पढ़ो, अल्लाह आपको बरकतों से नवाजे, अल्लाह ताला आप पर रहमतों की बरखा बरसाए। क्योंकि नबी ने क्या फरमाया था, मन सल्ला अलैहि सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि बिहा अशरा, जो एक मरतबा मुझ पर दरूद पढ़ता है, एक मरतबा सलातन मरतन वाहिदा, एक बार जो मुझ पर दरूद भेजता है सल्लल्लाहु अलैहि बिहा अशरा, अल्लाह तबारक व तआला उसके बदले में उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। मेरे भाइयों, लेकिन याद रहे तरीका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना चाहिए। एक बात हो गई तो क्या फरमाया, और जहां से तुम जहां रहते हो वहीं से सलाम भी भेज दिया करो, अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाह। सलाम का तरीका भी वही, दरूद का तरीका भी वही, अपनी तरफ से लाने की कोई जरूरत नहीं है। नबी की खुशी, अल्लाह तबारक व तआला की खुशी उसमें है जो अल्लाह की तरफ से नबी की तरफ से मिल गया है, हमें उसे एहतमाम करना चाहिए। मैं अर्ज़ करना चाहता हूं, नबी ने फरमाया मुझ पर दरूद पढ़ने के लिए भी तुमको यहां मेरी कब्र के पास आने की कोई जरूरत नहीं है, जहां हो वहीं से पढ़ लो, जहां हो वहीं से भेज दो, अल्लाह तबारक व तआला मुझे पहुंचा देगा, अल्लाह के फरिश्ते मुकर्रर। अर्ज़ करना चाहता हूं, अल्लाह के नबी ने यह बात उम्मत को बतला दी कि तुमको मेला ठेला करने की जरूरत नहीं, मेरी कब्र के पास भीड़ भाड़ करने की जरूरत नहीं। आप अलैहिस्सलाम को और इत्मीनान करना था, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बेचैनी थी ऐसा ना हो कि उम्मत के लोग मेरी कब्र के साथ भी वही करना शुरू कर दें। तो यहूदियों ने, ईसाइयों ने अपने नबियों की कब्रों के साथ किया, इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फर्त मोहब्बत से उम्मत के साथ खैरखाही करते हुए और अपनी कब्र को भीड़ भाड़ से बचाने के लिए, शिर्क के असबाब और सराए खोलने से बचाने के लिए अल्लाह के नबी ने फरमाया दुआ करते हुए, اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को बुत ना बना देना कि उसकी पूजा की जाए, जैसे बुतों की लोग पूजा करते हैं। ऐ अल्लाह ऐसा ना हो कि मेरी कब्र के साथ भी ऐसा हो जाए, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को ऐसा ना बनाना, ऐ अल्लाह हिफाजत फरमा देना, ऐ अल्लाह बचा लेना मेरी कब्र को, उसके साथ वो ना होने पाए जो बुतों के साथ जैसे लोग करते हैं, ऐसे लोग मेरी कब्र के साथ करना शुरू कर दें। मेरे भाइयों, क्या मतलब है, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को फिर आइए पढ़ते हैं, उनसे ज्यादा बड़ा इल्म वाला पूरी दुनिया में उम्मत की खवातीन में, पूरी दुनिया की खवातीन में सबसे ज्यादा इल्म वाली खातून
उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात जो फरमाई, ए अल्लाह मेरी कब्र को बुत नहीं बनाना, ये बात क्यों फरमाई? आपको डर था ऐसा ना हो कि मेरी उम्मत के लोग मेरी कब्र के साथ वही करना शुरू कर दें, आ जाएं, भीड़ भाड़ लगाएं, जैसा कि आज भी देखा जाता है बहुत सारे हमारे भाई अपनी नादानी की वजह से, ला इल्मी की वजह से और रीत रिवायत की वजह से। मेरे भाइयों, कोई उधर से हाथ उठा करके खड़ा है, कोई दूर से खड़ा होकर के अल्लाह के नबी की तरफ, आपकी कब्र की तरफ खड़ा होकर दुआ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई हाथ बांधे हुए है, कोई कुछ कर रहा है इबादत के अकीदत के साथ, नहीं नहीं मेरे भाइयों, काम ये है। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया था, आप अलैहिस्सलाम को डर था कि आपकी खबर के साथ वही कुछ ना हो जो उम्मत के यहूदियों और ईसाइयों ने अपने नबियों के साथ किया। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने आपने जो दुआ फरमाई ना, दुआ फरमाई, उसी दुआ को अल्लाह ने कबूल कर लिया और नतीजा ये हुआ कि अल्लाह की नबी की कब्र को महफूज कर दिया गया। अल्लाह के नबी के बारे में फरमाती है, लौला ज़ालिका लाउबरीज़ा कब्रुहु। अम्मा आयशा फरमाती है, अगर डर ना होता कि उम्मत के लोग आपकी कब्र पर भी भीड़ भाड़ लगाएंगे। और माफ कीजिएगा मुझे, थोड़ा सा पीछे जाकर के देखो, एक सदी पीछे जाकर के देखो, जो इससे पहले वाली हुकूमत थी उस वक्त के जो हालात थे, क्या हालात थे मेरे भाइयों। मुझे ये मौका नहीं है कि मैं तबसरा करूं या कुछ तारीख के पन्ने खोलूं, नई मौका है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इशारा है, जाकर के देखो नबी की कब्र के साथ क्या होता था और आप अलैहिस्सलाम की कब्र के अलावा बकी में दफन किए हुए अल्लाह के बंदों की कब्रों के साथ क्या हुआ करता था। ये तो अल्लाह तबारक तआला अपनी रहमत नाज़िल फरमाए मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर, जिन्होंने अल्लाह की तौहीद को दुनिया में बपा करने के लिए, जज़ीरे अरब को शिर्क से पाक करने के लिए ये बेड़ा उठाया कि शिर्क का एक एक जर्रा खत्म किया जाएगा, इस धरती पर अल्लाह की इबादत होगी, इस आसमान तले अल्लाह तबारक तआला की बंदगी होगी। ये काम किया, अल्लाह ने मदद फरमाई और अल्लाह के फ़ज़्ल करम से जज़ीरे अरब, खास तौर पर यह ममलकत सऊदी अरब के नाम से जो खित्ता मुकम पूरे तौर पर महफूज किया गया, अल्लाह के फ़ज़्ल करम से तौहीद का गलगला हो गया, कोई शिर्क का मंजर आपको दिखाई नहीं देगा, किसी कब्र की, किसी शजर की, हजर की पूजा आपको दिखाई नहीं देगी। अल्लाह तबारक तआला करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, अल्लाह अपने बंदों पर जो उसकी तौहीद के लिए अल्लाह की राह में तन मन धन की बाजी लगाते। आमीन या रब्बल आलमीन। मैं अर्ज कर रहा था, अम्मा आयशा फरमाती है, आपको डर था कि आपकी कब्र के साथ वही होगा, इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई थी, लौला ज़ालिका लाउबरीज़ा कब्रुहु, अगर ये डर ना होता तो आपकी कब्र को भी खुला छोड़ दिया जाता, यानी आपको भी मुसलमानों के आम कब्रिस्तान में दफन किया जाता, लेकिन डर था कि आपकी कब्र के साथ वही सब कुछ ना हो, इसलिए आपकी कब्र को छुपा दिया गया। और अल्लामा इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इसका नक्शा खींचा है, फस्तजाबल्लाहु दुआ नबीहि वअहातहु बिथलाथति जुदरानी। लंबी बात है, तफसीलात है, मैं अर्ज करना चाहता हूँ। इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अल्लाह ताला ने अपने नबी की दुआ सुन ली, अल्लाह मेरी कब्र को भीड़ भाड़ न बनाना, वहां लोग जाएं सद्दा रुकू करें वगैरह, अल्लाह मेरी कब्र को ऐसा ना बनाना, इस दुआ को अल्लाह तबारक तआला ने कबूल कर लिया, सुन लिया और आपकी कब्र को तीन दीवारों में घेर दिया, बंद कर दिया। मेरे भाइयों, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वसीयतों में से एक प्यारी वसीयत और सबसे ज्यादा अहम वसीयत, याद करें जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में नबी बना करके भेजे गए तो आपने सबसे पहला पैगाम क्या दिया था, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू वतमलिकुल अरब वल अजम। ए लोगो, अल्लाह की वहदानियत का इकरार कर लो, ये इबादत के मरासिम अल्लाह के लिए अंजाम दो, रुकू सजदा सारी इबादतें अल्लाह के लिए करो, कोई देवी नहीं, कोई देवता नहीं, कोई कबर नहीं, शजर नहीं, हजर नहीं, कोई मुजस्समा नहीं, कोई लात नहीं, मनात नहीं, उज्जा नहीं, कोई वद नहीं, स्वा नहीं, यगूस नहीं, यगूक नहीं, नसर नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, एक अल्लाह के सामने इबादत करो अल्लाह ताला की, क्या होगा मेरे भाइयों, क्या होगा, कामयाब हो जाओगे, अरबो आजम के मालिक बन जाओगे, अरबो आजम तुम्हारे कब्जे में आ जाएगा। एक पहला पैगाम दुनिया को अल्लाह के नबी ने तौहीद का दिया और मरने से पहले पहले अल्लाह के नबी ने उसे दोहराया कि देखना यहूदो नसारा की तरह न करना,
अल्लाह मेरी कब्र को तो बुत ना बना देना है कि उसकी पूजा की जाए। ये मेरे भाई मैं क्लोज कर रहा हूं, ये एक वसीयत का मसला हुआ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तौहीद की चार दीवारी को, तौहीद की बाउंड्री को इतना सेफ किया है, इतना बंद किया है, कोई दरवाजा ना खुल जाए, कोई रास्ता ना खुल जाए, कोई सुराख भी बाकी ना बचे। इस कदर तौहीद की इबादत फरमाई। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरी काबिले इहतराम माओं और बहनों, मेरे नौजवान साथियों, अजीजों, आपसे ये दरखास्त है, आपसे इल्तिजा है, अल्लाह वास्ते अपनी तौहीद को शिर्क से गड़मट न होने देना, अपने अकीदे को खल्त मल्त न होने देना कि ये नजात का जरिया है, ये कामयाबी का जरिया है, दुनिया में भी इज्जत और शान शौकत का जरिया है। ये जिल्लत, ये पस्ती जो दुनिया में दिखाई दे रही है इस्लाम के नाम लेवाओं की, इसका सबब यह है कि हमने अपने ईमान से समझौता कर लिया है, हमने अपने अकीदे के साथ खिलवाड़ कर लिया है। हमारा अकीदा वैसा नहीं, हमारा ईमान वैसा नहीं, हमारी मस्जिदें वीरान है और मजारों पर भीड़ लगी हुई है। अल्लाह की मदद आएगी, भला बताओ, तुम भला बताओ मेरे भाई, वो जिन लोगों की फतेह के वाकयात किताबों में, तारीख में हम पढ़ते हैं, वो वाकयात हम पढ़ते हैं ना तारीख के अंदर, जंगे बद्र में, उहुद में, फना फना फना, फतेह फतेह, नुसरत गलबा, सत्वत शान शौकत, वो फतेह के जो फतेह के सिलसिले आपको दिखाई देते हैं ना, वो ऐसे नहीं मिले। उनमें कोई कब्रों का, मजारों का पुजारी नहीं था मेरे भाइयों, किसी के अकीदे में कोई शिर्क की मिलावट न थी। इसलिए अल्लाह ने कमजोरी के बावजूद भी अपनी मदद से नवाजा। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी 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 इबादत, अपनी तौहीद की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। हमें अल्लाह ताला अपने ईमान के तहफ्फुज की, सलामती की फिक्र करने की तौफीक अता फरमाए, उसको हर तरह की शिर्क से, शिर्क के असबाब से, वसाइल से, ज़राए से अल्लाह ताला पूरे तौर पर बंद करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से पहले दो अल्फाज बार बार वसीयत के फरमाए। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा और खासतौर पर उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कान आखिरु वसीयति रसूलिल्लाह, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी की आखिरी वसीयत क्या थी? अस्सलाता अस्सलाता वमा मलकत अईमानुकुम। मुसलमानों नमाज को लाजिम पकड़ो, नमाज को, सलात को कायम करो, उसकी पाबंदी करो, उसका एहतमाम करो, उसकी अदायगी का हक अदा करो। बार बार दोहराया सलाता सलाता, इल्जम उस्सला, नमाज को लाजिम पकड़ो, सलात का एहतमाम करो, वमा मलकत अईमानुकुम, और उसका ख्याल करो जिसके तुम्हारे हाथ मालिक हैं, जिसके तुम्हारे हाथ मालिक हैं, तुम्हारे हाथों में जो मिल्कियत है ना, मिल्कियत जो तुम्हारी मिल्कियत है, उसका भी ख्याल करो। मैं अभी आ रहा हूं, मिल्कियत क्या है आपके हाथ में? अल्लामा सिंधी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम इब्ने माजा की किताब सुनन की शरह करते हुए क्या लिखा, लिखा उमा मलकत अईमानुकुम, तुम्हारे हाथ जिसके मालिक हैं, यानी तुम्हारे हाथों में जो मिल्कियत है उसका ख्याल करो, उसका ख्याल करो। इसमें दो बातें शामिल हैं, एक है मिल्कियत का मतलब है तुम्हारा माल, तुम्हारी जायदाद, प्रॉपर्टी, दिरहम दिनार, रुपये पैसे, डॉलर, जो भी तुम्हारे पास है या जो भी प्रॉपर्टियां तुम्हारे पास हैं, इस माल के बारे में उसके हक की अदायगी का ख्याल करो। यानी क्या मतलब? जकात अदा करो, माल का हक निकालो, जो कुछ भी अल्लाह तबारक तआला ने तुम्हारे मालों में फर्ज किया है उसे अदा करो। एक माना यह है। दूसरा माना यह है कि इससे मुराद मिलके यमीन, जिसको कहा जाता था अपने गुलामों, अपनी लौड़ियों, अपने मातहतों का ख्याल करो। तुम्हारे अंडर बहुत सारे लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं, खिदमत करने वाले लोग हैं, तुम्हारे मुलाजिमीन हैं, तुम्हारे गुलाम हैं, तुम्हारी बादियां हैं, उसका क्या करो? उसका ख्याल करो। अम्मा उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी की आखिरी वसीयतों में से ये दो बातें थी। और एक रिवायत में फरमाती है फमा ज़ाला यकूलुहा, फमा ज़ाला यकूलुहा, बार बार ये कहते रहे नमाज को लाजिम पकड़ो, नमाज को लाजिम पकड़ो, और अपने गुलामों का ख्याल करो, अपने माल का हक अदा करो, बार बार
कहते हैं हत्ता, यहां तक कि आपकी बात होते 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 बार बार आप कहते रहे यही बात, यहां तक कि आपकी जबान रुक गई, तब जाकर के आप खामोश हुए, वरना आप बोलते रहे अस्सलात अस्सलात व मलकत ईमानुकुम। मैं अर्ज करना चाहता हूं, ये दो वसीयतें बड़ी प्यारी है मेरे भाइयों, जरा समझो, ये सलात की बात चल रही है, नमाज की बात चल रही है, ये नमाज क्या है, ये नमाज अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद के ऐलान के बाद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के इकरार के बाद, एतराफ के बाद, सबसे पहला फरीजा हम पर, आप पर, मर्द पर, औरत पर, जवान पर, बहन पर, बेटी पर, जो सबसे पहला फरीजा आयद होता है वो क्या है, अस्सलात अस्सलात, नमाज कायम करो, और ये भी याद रहे नमाज कायम करो, अकीमुस सलात व आतुज ज़का, नमाज कायम करो, सलात कायम करो और ज़कात दो, सलात कायम करो और सलात पढ़ो, दोनों में फर्क है, दोनों में क्या है मेरे भाई, फर्क है, फर्क, सलात पढ़ो अलग है और सलात कायम करो अलग है। सलात पढ़ना उसे भी बोलते हैं जो कभी पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता, जो हफ्ते में पढ़ लेता है, कभी चार टाइम पढ़ता है कभी तीन टाइम पढ़ता है, कभी एहतमाम करता है कभी एहतमाम नहीं करता, उसको भी लोग कहते हैं नमाज पढ़ता है, लेकिन नमाज कायम करना, सलात कायम करना, इसका माना क्या है, इसका माना यह है उसके वक्त के साथ पाबंदी के साथ अला अदा करना, पाबंदी के साथ, जमात के साथ, फराइज के साथ, अरकान के साथ, शुरूत के साथ, आदाब के साथ, तमाम चीजों की रियायत के साथ आपको क्या करना है, नमाज कायम करना है, ये माना है नमाज कायम करने का। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ताकीद फरमाई अस्सलाता अस्सलाता, ये बात समझ लो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बीमारी की हालत में है, आपको बेहोशी तारी हो जा रही है, जब आप अलैहिस्सलाम पर पानी का छींटा मारा जाता तो आपको होश आ जाता, आपको जैसे ही होश आता आप एक सवाल करते, नास, ये बताओ क्या लोगों ने नमाज पढ़ लिया, क्या लोगों ने नमाज पढ़ लिया, आप सोचिए बेहोशी की हालत है, बेहोशी की हालत, आप पर जब पानी का छींटा मारा जाता और आपको होश आता तो आपको फिकर किस बात की थी, सवाल किस चीज का, एक ही सवाल, क्या नमाज हो गई, लोगों ने नमाज पढ़ ली, लोग कहते नहीं अल्लाह के नबी आपकी आमद का इंतजार कर रहे हैं, आपके आने का इंतजार कर रहे हैं, इतना पूछते बताया जाता फिर आप बेहोश हो जाते। अम्मा उम्मे सलमा फरमाती हैं कि एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार वाकया पेश आया, आपने पूछा, होश आने पर तो यही पूछा क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली है। इतनी फिक्र याद रखो मेरे भाइयों, नमाज का इहतिमाम, कुरान करीम की आयात का मुताला करके देखो, अल्लाह फरमाता है जो नमाज पढ़ते हैं लेकिन नमाज में सुस्ती करते हैं, अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया नमाज में सुस्ती करने वालों का अंजाम क्या है, अरायतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिकल्लज़ी यद्उल यतीम, उसके आगे क्या फरमाया, वला यहुद्दु वला ताअमिल मिस्कीन फवैलुल लिल मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वालों के लिए बर्बादी है, नमाज पढ़ने वालों के लिए बर्बादी, नमाज पढ़ते हैं वो, अल्लज़ीना हुम अन सला अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम सा, क्या फरमाया, क्या फरमाया, अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिकल लज़ी यद्उ अल-यतीम वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साऊन, मुसल्लियों पर, नमाज़ियों पर वईद, वैल है, वैल क्या है, जहन्नम का गढ़ा है, धमकी है, वईद है, हिलाकत है, ये सारे मानी है वैल के। अल्लाह फरमाता है नमाज़ियों के लिए बर्बादी है, कौन से नमाजियों के लिए, अल्लाहु अकबर, नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन नमाज में सुस्ती करते हैं, गफलत करते हैं, कोताहियां करते हैं, नमाज पढ़ते हैं लेकिन सुस्ती और गफलत करते हैं, कभी पाबंदी नहीं करते। आप सोचिए नमाज पढ़ने वाले लेकिन सहव करने वाले यानी गफलत से काम लेने वालों पर अल्लाह की तरफ से अजाब है, क्या है, बर्बादी है, तबाही है। याद करो जब नमाज पढ़ने वालों पर अल्लाह तबारक व तआला की वईद है और जहन्नम की खाई है तो जो नमाज ना पढ़ते हो उनका क्या हाल होगा। मेरे भाइयों गौर करने की बात है, आज हमारे घरों में अल्लाह की तरफ से नेमतें हैं, बरकतें हैं, खैर हैं, वसाइल हैं, फैसिलिटी है, गाड़ियां हैं, गर्मी सर्दी के वसाइल हैं, लेकिन हमारी मस्जिदें वीरान हैं,
अगर मुसलमानों की बस्तियों के लोग नमाज पढ़ने की पाबंदी करना शुरू कर दें तो मोहल्लों में एक नहीं दस दस मस्जिदों की कायम करने की जरूरत होगी। लेकिन अफसोस मेरे भाइयों, एक मस्जिद होती है और वो भी शिकवा करती है नमाजियों की हाजिरी का गैर हाजिरी का, हालत यह है हमारी। तो अस्सलात अस्सलात व मलकत ईमानुकुम, याद रखें बड़ा खतरनाक मसला है। एक बात जिक्र करके मैं अगली बात की तरफ आता हूं और वो आखिरी नुक्ता होगा। वो बात यह है मेरे भाइयों, वो बात यह है कि अल्लाह के नबी अली कुरान करीम की आयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस उम्मत के सरफ के अकवाल को सामने जब लाया जाता है तो उम्मत के उलमा हैरान, उम्मत के उलमा परेशान, सलफ से लेकर के खलफ तक परेशान है कि फैसला क्या करें। आयतें कहती हैं कि नमाज ना पढ़ने वाला काफिर हो जाता है, नमाज छोड़ने वाला काफिर हो जाता है, जानबूझ करके नमाज छोड़ा तो कुफरिया काम किया। ईमान और कुफर के दरमियान फर्क करने वाली चीज नमाज। और सहाबा कहते हैं, सहाबा, मैं यह हदीसों का आयतों का इशारा कर रहा हूं, उसको पढ़ने का वक्त नहीं है ताकि बात हम अपने वक्त में खत्म कर ले जाए। मैं अर्ज कर रहा हूं, सहाबा कहते हैं ला हफ्द फिल इस्लामी लिमन तरक सला, जिसने नमाज छोड़ दिया उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है। नमाज क्या है जानते हैं आप? नमाज ये इस्लाम का मेंबरशिप, नमाजी है तो मुसलमान, नमाजी नहीं है तो मुसलमान नहीं। उम्मत के उलमा दलीलें देख करके, आयतें हदीसें देख करके परेशान है, करे तो क्या करे, फैसला कैसे करें। इसलिए उम्मत के उलमा का एक बहुत बड़ा तबका यहां तक कहने पर मजबूर है कि नमाज का छोड़ने वाला काफिर हो जाता है। मैं ये फैसला नहीं कर रहा हूं कि काफिर हो जाता है कि नहीं हो जाता, लेकिन मैं ये संगीनी बताना चाहता हूं, मसला कितना खतरनाक है कि कुफर तक का मसला काफिर हो जाए और हम नमाज की परवाह नहीं करते मेरे भाइयों। नमा इल्ला मन रहीम अल्लाह, देख लो घरों के क्या हालात हैं, घरों के क्या हालात हैं, मर्दों के औरतों के क्या हालात हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको इस्लाम का सच्चा मिंबर बनने की तौफीक अता फरमाए। सलफ कहा करते थे, सहाबे किराम के बारे में ताबीन कहा करते थे, अल्लाह के नबी के सहाबा किसी अमल को छोड़ना कुफर नहीं समझते थे सिवाय नमाज के, नमाज का छोड़ना सलफ कुफर समझते थे मेरे भाइयों। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एकदम बीमारी की हालत में, जब आपको कपकपी तारी थी बुखार से, आपका बदन तप रहा था, आपके पैर कांप रहे थे, आपको चलने में परेशानी हो रही थी, आपने दो सहाबे किराम के कांधों का सहारा लेकर के मस्जिद का रुख किया और आप परेशान होकर के परेशानी बर्दाश्त करते हुए मस्जिद में तशरीफ लाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से अबू बकर सिद्दीक नमाज पढ़ा रहे थे, आपको आता हुआ देखा तो पीछे हटने लगे। अल्लाह के नबी ने इशारा किया, नहीं पीछे ना हटो, रहो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बगल में आकर के खड़े हो गए, नमाज पढ़ाने लगे। नबी अलैहिस्सलाम की इमामत में मेरे भाइयों आपकी इक्तिदा अबू बकर सिद्दीक और सिद्दीक अकबर की इक्तिदा अल्लाह के नबी के दीगर सहाबा कर रहे थे। गौर करने की बात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में भी वसीयत फरमाई, अमल करके दिखाया। और इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था, वक्त ज्यादा नहीं और मेरे भाइयों बात लंबी भी नहीं करनी है, इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था, याद रखो अल्लाह तबारक तआला ने अपने नबी अलैहिस्सलाम को सुननल हुदा, हिदायत की सुन्नतें अता फरमाई हैं, और हिदायत की सुन्नतों में से, हिदायत के रास्तों में से एक चीज ये है कि नमाज को पंज वक्ता बाजमात मोहल्ले की मस्जिद में अदा किया जाए। सही मुस्लिम की रिवायत में, और यह आखिरी बात कह रहा हूं नमाज के बारे में, उसके बाद फिर आखिरी नुक्ते पर आएंगे और फिर गुफ्तगू इंशाअल्लाह तबारक तआला इख्तिताम की तरफ जाएगी। मैं अर्ज कर रहा हूं, इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने कहा ये जो हिदायत की सुन्नतें अल्लाह तबारक तआला ने अपने नबी को अता फरमाई है उसमें से एक ये है कि जब नमाज कायम हो तो जमात के साथ मुसलमान नमाज पढ़े, पाबंदी के साथ पांच वक्त की नमाजें सारे अरकान व शुरूत के साथ अदा करें। क्या फरमाया आगे? आगे फरमाया, ऐ लोगों, अगर तुम भी अपनी फर्ज नमाजें अपने घरों में अदा करोगे, वलौ सल्लैतुम फी बुयूतिकुम कमा युसल्ली हादल मुतखल्लिफ लतरक्तुम सुन्नत नबीयकुम वलौ तरक्तुम सुन्नत नबीयकुम लज़ललतुम,
इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला ने फरमाया मुस्लिम की रिवायत में, क्या कहते हैं, कहते हैं अगर तुम बाजमात नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में हाजिर नहीं होगे और घर में नमाज पढ़ लोगे, बहुत सारे हमारे भाई माफ कीजिएगा, अल्लाह मुझको कहने वाले को सबसे पहले और आप तमाम भाइयों को, बहनों को, नौजवानों को, अजीजों को, बेटियों को, सबों को अल्लाह ताला नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। हम घर में पढ़ लेते हैं, थोड़ी सी सुस्ती आई घर में पढ़ लिया। मेरे भाइयों मैं अर्ज करना चाहता हूं ये तखल्लुफ है, ये पीछे हट जाना है, ये पीछे हट जाना है, और तखल्लुफ बड़ा खतरनाक है। फरमाया अगर तू अपने घर में नमाज पढ़ लोगे जैसे ये घर में अपने पीछे पीछे रहने वाला जमात से पीछे रह करके अपने घर में नमाज पढ़ लेता है, अगर तुम ये काम करोगे तो क्या होगा, ला तरक तुम सुन्नत नबीयकुम, तो तुम अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे। क्यों? क्योंकि नबी की सुन्नत में क्या है, नबी का तरीका क्या है, नबी का आइडियल क्या है, जमात के साथ नमाज पढ़ना मस्जिद में जाकर के, अल्लाहु अकबर, नमाज पढ़ना पाबंदी करना और जमात के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ना मुसलमानों की सब लाजिम है। इन सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता, मेरे भाइयों ये फरीजा है। फरमाते अगर तुम नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे, ऐसा करोगे अगर घर में पढ़ोगे तो अपने नबी की सुन्नत को छोड़ दोगे, और तुम अपनी नबी की सुन्नत को अगर छोड़ दोगे ला जलल तुम, तो तुम गुमराह हो जाओगे। अल्लाह अकबर। लोग समझते हैं कि गुमराही काफिर हो जाने, मुशरिक हो जाने, यहूदी हो जाने, ईसाई हो जाने, बेदीन हो जाने, मुल्हिद हो जाने, बहरिया हो जाने और दीगर इर्तिदाद को लोग ज़रारत समझते हैं। नहीं, ये नमाज में गफलत करना, ना पढ़ना, घर में पढ़ लेना भी गुमराही है। अस्सलात अस्सलात वमा मलकत अयमानुकुम, नमाज को लाजिम पकड़ो, नमाज को, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। याद रखें, बीमार हो गए हो, मरीज हो, कोई उज्र है, तकलीफ है, मशक्कत है, इस्लाम ने आसानी फराहम की है, खड़े होकर के नमाज पढ़ो। सहाबी रसूल अल्लाह के नबी के पास आए, कहा अल्लाह के नबी मुझे बीमारी है, मुझे तकलीफ है, मैं खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ पाऊंगा, क्या मसला है? मसला यह है कि मुझे बवासीर की बीमारी, ऐ अल्लाह के नबी बताइए मैं नमाज कैसे पढ़ूं, खड़े होने में मुझे मुश्किल होती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्ली काइमन, नमाज खड़े होकर के पढ़ो, फइन लम तस्तते फकाइदन, अगर खड़े होकर के पढ़ने की मशक्कत में मशक्कत है, नहीं पढ़ सकते हो, खड़े होना मुश्किल है तकलीफ और बीमारी की वजह से, फकाइदन तो बैठ करके नमाज पढ़ो, लेकिन पढ़ो, नमाज पढ़ने से कोई रुखसत नहीं है, एकदम आखिरी दम तक नमाज पढ़ो, अगर खड़े होने की ताकत नहीं बैठ के पढ़ो, फइन लम तस्तते फआला, जब अगर बैठ करके भी पढ़ने की ताकत नहीं है तो लेट करके पढ़ो, इशारे से पढ़ो, लेकिन नमाज पढ़ो। बीमार हैं आप तो क्या हुआ, आईसीयू में है तो क्या हुआ, होश है, जान है और सूझबूझ है, दिमाग काम कर रहा है और हम सब कुछ समझ रहे हैं, तो नमाज पढ़ना है। बाकी का मसला कभी कभी आ जाता है, लोग कहते हैं क्या करें, पेशाब की नली लगी हुई है, ब्लड के निकलने का मामला लगा हुआ है, इन तम हालत में कैसे नमाज पढ़ें? मेरे भाइयों जिस हाल में है आप पाकी हासिल नहीं कर सकते, कोई मसला नहीं है, इत्तकुल्लाह मस्ततअतुम, जितना तुम्हारे बस में है उतना अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, आदमी को जितनी ताकत है उससे ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला बोझ नहीं डालता, जिस हालत में है उसी हाल में पढ़ लो, इशारे से पढ़ लो, निगाहों के इशारे से क़याम करो, दुआएं पढ़ो, निगाहों के इशारे से रुकू करो, दुआएं पढ़ो, निगाहों के इशारे से कौमा, निगाहों के इशारे से सजदा और दुआएं पढ़ो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे हमारे हाल को देखने वाला है, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो अस्सलात अस्सलात व मरकत ईमानुकुम का माना वाज़े हो गया कि नहीं हो गया? अल्लाह के नबी ने कहा भी और टेक लगा करके कमजोरी में हांफते कांपते दो सहाबा की गर्दनों पर, कंधों पर टेक लगा करके आप मेरे भाइयों पैरों को लथेड़ते हुए अल्लाह के नबी तशरीफ लाए। आखिरी बात, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, वमा मलकत ईमानुकुम, मैं एक पहलू पर बात करता हूं। एक बात तो हो गई ज़कात देना, अपनी मिल्कियत का ख्याल करो, ज़कात दो, ये भी बहुत बड़ा मसला है। अगर मुसलमान, और माफ कीजिएगा मुझे, अगर मुसलमान, हम मुसलमान अगर वैसे ही 2.5% ज़कात अदा करें जैसे अल्लाह ने हम पर फर्ज किया है, मान लो, यकीन कर लो, पूरे समाज से सारा करप्शन खत्म हो जाएगा,
गरीबों फकीरों की तादाद भी खत्म हो जाएगी और गरीबी फकीरी की बुनियाद पर चोरी डकैती रिश्वत सूद खयानत गबन सब खत्म हो जाएगा। अल्लामा सादी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर तैसीरुल करीम रहमान में लिखा कि 2.5% 2.5 ये ज़कात जो अल्लाह ताला ने फर्ज की है, बकिया चीजें छोड़ दो, अभी गल्ला है अनाज है और उसके अलावा मवेशी है जानवर वगैरह जाने दो, बात किसकी हो रही है, कैश की, नकद की, सोने चांदी रुपए पैसे दिरहम दिनार की बात चल रही है। अगर 2.5% लोग ज़कात अदा करना शुरू कर दें तो दो बहुत बड़े मसले हल हो जाएंगे जिसके लिए अल्लाह तबारक उतारा ने ज़कात को फर्ज किया है। एक है अल्लाह तबारक उतारा की राह में जिहाद, उसके सारे अखराजात कंप्लीट हो जाएंगे। नंबर दो, मुसलमानों में जो गरीब फकीर मिस्कीन मोहताज हैं इन सब की जरूरत पूरी हो जाएगी, कोई भीख मांगता हुआ दिखाई नहीं देगा, चोरी नहीं करेगा, डकैती नहीं करेगा, सूद नहीं लेगा, रिश्वत नहीं देगा लेगा, लेकिन शर्त यह है कि 2.5% ज़कात। और ये जो मुसीबतें आ रही ना हमारे ऊपर, जुल्म चल रहा है, टॉर्चर चल रहा है, हालात तब्दील हो रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीस को याद करो मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था जो कौम अपनी ज़कात रोक लेती है, जो कौम, मुसलमानों सुनो, गौर से सुनो, भाइयों सुनो, बहनों सुनो, अल्लाह के नबी ने फरमाया वमा लम यमनउ वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनिउल क़त्र मिनस समा, लोगों ने अपनी ज़कात रोक लिया है। जो कौम अपनी ज़कात रोक लेती नहीं देती, देती नहीं है या देती है लेकिन पूरा नहीं देती, कोई 2 लाख दे के फुर्सत, कोई 5 लाख दे करके फुर्सत, कोई 10,000 दे करके, आदमी सोचता है कुछ दे दो, नहीं, पूरा का पूरा, आना आना पाई पाई निकालो, एक एक रुपया निकाल करके दो, अल्लाह का दिया हुआ है, वो अगर बरकत छीन लेगा तो हमारी दौलत चली जाएगी। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, जो लोग अपनी ज़कात रोक लेते हैं आसमान से अल्लाह ताला बारिश के पानी के कतरे रोक लेता है। अगर जानवर ना होते भूखे प्यासे ना मरते तो अल्लाह बारिश ना बरसाता तुम्हारे जुर्म की वजह से। तो एक बात तो ये होगी, तफसील में नहीं जाना है। दूसरी चीज क्या है, मुमा मलकत ऐमान हुकुम का माना क्या है, गुलाम बांदी। यहां एक बात की वजाहत करना है, देखिए गुलाम और बांदी जिसका तस्करा इस हदीस में आया हुआ है या और भी हदीसों में, इससे मुराद उस जमाने में जो गुलाम और बांदियां हुआ करती थी, गुलाम और लौड़ी, यानी जैसे बाकायदा सामान बेचा खरीदा जाता है ना, आपका सामान है आप बेचते हैं और किसी से खरीदते हैं, ऐसे ही वो गुलाम और लौड़ियां मिल्कियत होती थी, प्रॉपर्टी, मेरा गुलाम है मैंने उसको इतने रुपए में बेच दिया, उसके बाद इतने रुपए देकर के दूसरा गुलाम खरीद लिया, मेरे पास बांदी है लौड़ी है मैंने उसको इतने में खरीदा और इतने में बेच दिया, सामान की तरह। उन लोगों के बारे में अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया था, आपने फरमाया था मरकत ईमानुकुम, अपनी लौड़ियों गुलामों और अपनी बादियों का ख्याल करना, जुल्म नहीं करना, ज्यादती नहीं करना, हक नहीं मारना, ज्यादा बोझ नहीं डालना, उनके साथ उनको नहीं सताना, उन्हें तकलीफ नहीं देना, याद रखो। और एक हदीस में अल्लाह के नबी ने तो और बातों का जिक्र किया है, एक है औरत, कमजोर औरत, उसके साथ ज्यादती नहीं करना, दूसरा है यतीम, उसके साथ ज्यादती नहीं करना, गुलाम। तो एक बात ये समझ लें कि गुलाम से मुराद क्या है, वो गुलाम लौड़ी बांधी। लेकिन इसी के साथ हमें इससे ये सबक अल्लाह के नबी की हदीस से मिलता है कि आज तो वो मामला नहीं कि कोई गुलाम को बेचे खरीदे, लेकिन आज मुलाजमत है, जॉब है, नौकरी है, खिदमत है, हमारे पास कंपनी है, फैक्ट्री है, हमारे पास कारखाने हैं, खेती है, घर है, वहां पर मुलाजिम है, नौकर है, चाकर है, जॉब करता है, हमारा काम यह है कि उसके साथ जुल्म न करें, ज्यादती न करें। وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ। अल्लाह फरमाता है ये कोई ना समझे, जुल्म करने वाले ये ना समझे कि हम उन्हें छोड़ देंगे, नहीं, जुल्म की सजा मिल करके रहेगी, ये जुल्म है ना। अपने जितने मातहत हैं, जितने आपके अंडर में हैं, जिनके आज जिनके आप जिम्मेदार हैं, सेठ हैं, मालिक हैं, बॉस हैं, और जो भी हो, आपकी जिम्मेदारी है कि उनके साथ नरमी का, शफकत का मामला करें। इस्लाम ने तो गुलाम और लौड़ी तो क्या कहना, किसी जानवर के ऊपर भी ज्यादा बोझ डालने से मना फरमाया है।
मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, आज क्या हालत है, मैं तबसरा करूंगा, अभी थोड़ा सा तबसरा करूंगा, पहले वो दो बातें, एक दो हदीसें आपके सामने पेश कर दूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बार बार फरमाई है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस वसीयत के बारे में उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या कहा था, आप बोलते रहे बार बार बोलते रहे, यहां तक कि आपकी जबान रुक गई। तो मुलाजिमों के साथ नरमी का मामला होना चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक हदीस में फरमाया, सलासतुन आना खस्मुहुम यौमल कियामा, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कयामत के दिन में उनकी तरफ से लड़ूंगा, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कयामत के दिन में उनकी तरफ से लड़ूंगा, उनकी तरफ से डिफेंस करूंगा उनका। उसमें अल्लाह के नबी ने एक बात बयान फरमाई, तीन लोग हैं, एक जो मेरे काम का है, जो मेरी मकसद की चीज है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, वा रजुलुन इस्ताजरा अजीरन फस्तौफा मिनहु वलम युतिही अजरा, अल्लाह के नबी ने फरमाया, वो गुलाम, वो मजदूर, वो मुलाजिम, वो जॉब करने वाला, खिदमत करने वाला, जिससे उसके मालिक ने पूरा पूरा काम ले लिया, मेहनत करा लिया, और जब उसको मजदूरी देने का टाइम आया, उसकी सैलरी देने का टाइम आया, उसको पैसा देने का टाइम आया, लम योति ही अजर हो, तो उसकी मजदूरी उसे नहीं दिया, या दिया तो कम करके दिया, या टाल मटोल करके दिया। कभी कभी लोग क्या करते हैं, टाल मटोल करते हैं, आज आ जाना, कल आ जाना, परसों आ जाना, पता चला कोई तीन महीने से, कोई चार महीने से, कोई छह महीने से, कोई उससे ज्यादा अपने मुलाजिमों को, अपने गुलामों को, नौकरों को, अपने यहां काम करने वालों को सैलरी नहीं देता, डिले करता है। उसके खर्चे हैं, उसके बाल बच्चे हैं, उसकी सेहत है, उसकी जरूरियात है, भला बताओ कि यह जुल्म कितना बड़ा जुल्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मतलुल गनी जुल्म, जिसके पास है, मालदार है, फैसिलिटी है, कुशादगी है उसके पास पैसे, अगर वो देने में, अदा करने में टाल मटोल करता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, टाल मटोल जानते हैं ना, डिले करना, पोस्टपोन करना, अगले महीने 10 तारीख 20 तारीख फला हफ्ते में देने में आगे पीछे करना, अल्लाह के नबी ने फरमाया ये करना भी जुल्म है। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया था, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी वजअलतुहु बैनकुम मुहर्रमन फला तज़ालमु, ऐ लोगो, ऐ मेरे बंदो, ऐ आदम के बच्चों, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम कर दिया है और तुम्हारे दरमियान भी आपस में जुल्म करना हराम कर दिया, फला तज़ालमु, इसलिए कोई किसी पर जुल्म ज्यादती ना करे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कुदसी, मैं अर्ज करना चाहता हूं, जुल्म है ये मेरे भाइयों, ज्यादती है, जिसका जो हक है उसे दे दो, देर ना करो, देर भी ना करो, टाल मटोल करना जुल्म है ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, आतुल अजीरा आजरहु क़ब्ला अन यजिफ़ारकहु, अल्लाह के नबी ने फरमाया अपने मजदूर की मजदूरी उसका पसीरा सूखने से पहले दे दो, पसीना सूखने से पहले दो। हम आप एक महीने, दो महीने, चार चार महीने, कई कई साल लोग नहीं देते, परेशान करते, सताते, उसकी कमजोरी का, उसकी गुर्बत का फायदा उठाते, उसकी मजबूरी के साथ खेलते, नहीं मेरे भाई, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमाया, मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले दे दो, जितनी मजदूरी। और एक बात और बताऊं मैं आपको, अल्लाह के नबी ने उन लोगों पर रहमत की दुआ फरमाई है, किन लोगों पर, जो जितना हक बनता है उससे ज्यादा दे। लोग हक नहीं देते हैं तो ज्यादा देना तो बहुत मुश्किल बात है, लेकिन नहीं, अल्लाह के बनते हैं इल्ला माशा अल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहिम अल्लाह रजुलन समहन इजा बाअ वश्तरा व इजा क़तदा, अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे पर रहम फरमाए, उस आदमी पर रहम फरमाए जो बड़ा नर्म है खरीदने के टाइम, बेचने के टाइम, तकाजा करने के टाइम। अल्लाहु अकबर, ये क्या है, النصح لكل مسلم بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة وان, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने क्या फरमाया मेरे भाइयों, फरमाया ये नसीहत है सुनने पर, इताअत करने पर, ताबेदारी करना, और हर मुसलमान के लिए खैर का जज्बा रखना। अद्दीन नसीहा, दीन खैरफाही का नाम है। जुल्म याद रखो, जुल्म का अंजाम बहुत खतरनाक है। अज़ुल्मु ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामा,
आज हमने किसी का मार लिया, किसी का हड़प कर लिया, किसी का ले लिया नहीं दिया, किसी का कम दिया बचा लिया, मुतमईन हो जाते हैं कि हमारे पास बच गया और उससे ये फायदा हासिल कर लिया। लेकिन मेरे भाइयों, हम नहीं जानते कि कयामत के दिन इस जुल्म का, ज्यादती का अंजाम क्या होगा, इस जुल्म का, ज्यादती का अंजाम क्या होगा। बड़ा खतरनाक मसला है, इसलिए हमको आपको इससे बचने की जरूरत है। माल का फितना बड़ा खतरनाक है, माल का फितना बड़ा खतरनाक। इंसान ये समझता है कि उसका बैलेंस बढ़ रहा है, उसके पास इजाफा है, उसके पास बहुत है और काफी बढ़ गया, कुशादगी आ गई। लेकिन नहीं, अल्लाह तबारक व तआला जब छीन लेता है तो फिर इंसान बिलबिलाता है। याद रखो, जब अल्लाह तबारक व तआला हमें दाने दाने से महरूम कर देगा, पानी के कतरे कतरे से महरूम कर देगा, वक्त की हुकूमत का जुल्म मुसल्लत कर देगा, तो ये माल और दौलत हमारे किस काम आएंगे। इसलिए जुल्म ना करो, ज्यादती ना करो। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं, बात खत्म करता हूं, क्योंकि मेरे भाइयों ये आखिरी वक्त है और देर हो रही है। आपसे सिर्फ और सिर्फ ये दरखास्त है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का गम हर मुसलमान के दिल के अंदर है यकीनन, और ये होना चाहिए। लेकिन याद रखें, हम पाबंद हैं दीन के। जैसे हम गम मनाने के लिए दलीलों के मोहताज हैं, ऐसे ही पैदाइश पर खुशी मनाने के लिए भी दलीलों के मोहताज हैं। हम दीन के मुताबिक खुशी भी मनाते हैं, दीन के मुताबिक गम भी मनाते हैं। खुशी हो या गम हो, हम पाबंद हैं उसी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत के, जिनका तज़किरा, जिनका, जिनकी जिंदगी का मुबारक तज़किरा, जिनकी वसीयतों का मुबारक तज़किरा आपके सामने टूटे फूटे लबो लहजे में चल रहा था। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको अल्लाह के नबी की वसीयतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सबसे बड़ा सरमाया अपने ईमान व अकीदे की हिफाजत, अल्लाह की बंदगी, उसके सिवा किसी का हक नहीं, ये अल्लाह का हक उसको दे दिया जाए। और उसके अलावा दूसरा सबसे बड़ा फरीजा नमाज, अस्सलात अस्सलात। और तीसरा ये जो मातहतों के ऊपर जुल्म और ज्यादती होती है, इससे भी अपने आप को बचना। और कुछ बातें थी, बस मैं इसी पर इक्तिफा करता हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह के नबी की वसीयतों पर, आपकी कीमती नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हमें एक सच्चा पक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का शैदाई, आपकी सुन्नतों का मतवाला बन करके और जिंदगी में अमली तौर पर उसका सबूत पेश करके जीने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला दावों का मुसलमान नहीं, हवालों का मुसलमान नहीं, निस्बतों का मुसलमान नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अमली तौर पर सच्चा मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए, जिसके नतीजे में दुनिया में इज्जत मिलेगी, आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला अपनी मगफिरत, रिजवान और जन्नत की नेमतों से मालामाल फरमाएगा। अल्लाह ताला हम सबको खैर की तौफीक अता फरमाए। मैं तमाम जिम्मेदारान जमीयत अहले हदीस उड़पी और उसके जिम्मेदारान और इस पूरी बस्ती के लोग और जिन लोगों ने यहाँ इस बस्ती में ये प्रोग्राम मुनक्किद किया है, उन तमाम जिम्मेदारों के शुक्रिया के साथ अल्लाह ताला की हमद और उसके शुक्र के बाद अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबों को सच्चा पक्का मुवाहिद, मुत्तबे सुन्नत और अल्लाह तबारक व तआला की रिजा तलाश करते हुए इस दुनिया में जीने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।